हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आपको बताऊंगा कि अपने वीवो के फ़ोन में फिंगरप्रिंट कैसे डालें। सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाकर आपको फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दिख रहा है, फिंगरप्रिंट, इस पर क्लिक करना है और जो भी आपका पासवर्ड पहले वाला हो उसको दबाना है और ये दिया है नीचे फिंगरप्रिंट, तो इस पर क्लिक करना है और आपको अपना फिंगर दबाना है, ओके करना है, फिर ओके करना है, फिर डालना है, फिर ओके करना है, फिर ओके करना है, फिर ओके करना है, फिर ओके करना है, फिर ओके करते ऐसे ही करते जाना है जब तक ये भर ना जाए। देखिए मैं लगातार ओके करता जा रहा हूँ। देखिए ये मेरा होने वाला है, थोड़ा सा रह गया, हो गया। ये डल गया आपका फिंगरप्रिंट लॉक।